तो दोस्तों रात के 1:28 हो रहे हैं। कैमरामैन जरा मेरा कैमरा पकड़ना। मैं यहाँ के बारे में दिखाऊं क्या यहाँ पर हॉरर आवाजें आती हैं क्या? आल हॉरर आवाज आल, चिंता न करो। 6 महीने लग जानी हॉरर आवाज ऑन में। लेट आज दुरुस्त आज, पर आज हॉरर आवाज आज आल आवाज आल। जब हुड़ुक बचूनी वाल हुड़ुक ताव में हड़ोल उस समय यही कॉल जब भूत प्रेत नजर छी यहाँ यो गुमार छोड़ बेर गई किले उसे तुम अपना मुखबा खोला मालिका गलती है के जैसा तुम करना चाह उसे हमार नंदन ला कर छी। अब हर साल जब तो पूछना हो दिल्ली बेटी उसे कब घर न आप वो अपन दिगाड़ वावला इकट्ठा करन बड़ मुश्किल हजन आ रहो। एक मुंबई रहूँ एक कलकत्ता रहूँ। नंदन का परेशानी भाई वो कलकत्ता वाल का फ़ोन करूँ, कलकत्ता वाल दिल्ली वालों को फ़ोन करूँ, दिल्ली वालों को मगर टाइम नहते आइले इकट्ठे न है आइला पूजना में से कभी ना काव बगर मांगना, कभी ना सफेद, कभी ना लाल, पर फिर कंप्लीट न रही जा एक का साथ लागू दुरुस्त लागू। और राता 1 बाजरी को ना चाने भाई साहब अगर लाख फैट लो ने तसे खुद 1 बजा लाई।